जय हिंद दोस्तों। स्वागत है आपका उड़ान चैनल में। मैं सुभाष रावत उत्तराखंड से। लीजिए दोस्तों, शौक कीजिए आंध्र जोड़े का। बहुत ही खूबसूरत जोड़ा है ये लीजिए दोस्तों, ये है दूसरा जोड़ा। ये देखिए, इनके खड़ान देखिए, पूरे कलसरे जोड़े हैं। आगे वाली मादी ने और पीछे वाला नर है। ये शाम शाम कर देंगे ऐसे कबूतर है ये, और अंटे बच्चों की गारंटी है। बहुत ही खूबसूरत जोड़ा और उड़ान में भी बहुत अच्छा है। ये देखिए, पर देखिए कहाँ तक जा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि मैं इस तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता रहूँ। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।